चलो देखते हैं दोस्तों, कौन से देश का लाइटर इस रेड बलून को पूरा जला पाता है। सबसे पहले बारी आती है इटली के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, इटली का लाइटर तो बलून का बाल भी बांका नहीं कर पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है चीन के लाइटर की। ये क्या दोस्तों, चीन का लाइटर भी रेड बलून का बाल भी बांका नहीं कर पाया। चलो कोई बात नहीं। अब बारी आती है अपने प्यारे इंडिया के लाइटर की। लेकिन वह देखने से पहले दोस्तों, आप लड़कियों को तो खूब भर भर के लाइक करते हो। चलो आज देखते हैं अपने प्यारे इंडिया आर्मी के कौन कौन इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करता है और कमेंट में आई लव माई इंडिया लिखता है। और हाँ, अगर आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रीमिक्स में क्लिक करके यूज दिस साउंड पर क्लिक करोगे तो कुछ ऐसा मैजिक होगा, आखिर में इंडिया का लाइटर तो रेड बलून को पूरा ही जला देता है।